हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय श्री कृष्ण। जैसा कि आपको हम बता दें कि कभी कभी आप देखते होंगे कि जो भी पशु रखते हैं, किसानों के लिए वीडियो है, तो जो भी पशु रखते होंगे, गाय हो या फिर भैंस हो, तो हम गाय के लिए बताना चाहेंगे कि गाय कभी कभी क्या करती है कि खांसी करती है और ज़ोरदार एकदम ढांसती है और बार बार रिपीट करती है। तो उसके लिए आप नॉर्मल एक दवा दे सकते हैं उसको। नॉर्मल दवा ये है कि उसको जो प्याज होता है, प्याज को छील करके उसको फोड़ करके उसको डायरेक्ट आप खिला सकते हैं। इससे जो है तो काफ़ी हद तक खांसी कम हो जाता है। लेकिन अगर इसमें कोई भी अगर आपको विशेष प्रॉब्लम दिखाई दे या फिर ज़्यादा नाक से पानी आना या फिर ज़्यादा खांसना ढकसना, तो आप नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करें, उसके बाद ही उसका दवा दें। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।